भाइयों और बहनों राम राम। मैं मोनिका। तो सर्दियों का मौसम है एंड खोसी आन डूब जाए तो खोसी के उकाड़ी कन पीनी है भी खोसी ठीक हो सी एंड उकाड़ी क्या नहीं करनी बा बताऊं। एक चम्मच लेनो है इजो एंड एक चम्मच लेनो है कालो नमक, 5 लेनी है काली मिर्चों एंड 5 इलायची लेनी है। इलायची का 20 का लेना है। थोड़ी लेनी है अदरक एंगो तू पेस्ट बना परो पस कर पानी गरम कर परो थोड़ी ले यूरी अदरक एंगो पेस्ट बना दियो। पेस्ट बना रख दियो बस चूल्हे के माथे पानी आध कोप या आध लोट पानी गरम कर दियो। पानी गरम होने के पानी माटी उकाड़ पे पानी गरम होने के बाद में मीमो में लोग दी थोड़ा गुड़ कि थोड़ा सा गुड़ लोगनो है गुड़ लोग गुड़ पूरा मीमो रड़न रे बस वो पूरा मसाला भौड़ी वो लोग दियो बस बढ़िया सही तरह को उकाड़ी